क्या आपको भी नेज़ल इश्यूज़, नेज़ल एलर्जीज़, पॉलिप्स का इशू है या मॉर्निंग में उठते ही स्नीजिंग होती है? वेट, आई एम हियर फॉर यू। आपको सबसे पहले अपनी फिस्ट बंद करनी है, थंब बाहर, थंब को मोड़ के हुक बनानी है एंड नोज़ के दोनों तरफ रख के उसको प्रेस करना है, घुमाना है, रोटेट करना है, पहले क्लॉकवाइज फिर एंटी क्लॉकवाइज। बट एक मेन चीज़ है, आपको इस टाइम पे ब्रीदिंग करते रहना है। डीप इनहेल, डीप एक्सेल, डीप इनहेल, डीप एक्सेल एंड रिलैक्स। तुरंत आपकी स्नीजिंग बंद हो जाएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली।